अब अपनी सेक्स समस्या का पाएं स्थायी समाधान। अगर आपको बचपन की गलतियों के कारण साथी के सामने शर्मिंदगी महसूस करनी पड़ रही है, शुगर, शराब और बढ़ती उम्र के कारण सेक्स कमजोरी है, जैसे कि शीघ्र पतन, नपुंसकता, स्वपन दोष, शुक्राणु की कमी, लिंग का छोटापन या सेक्स इच्छा में कमी, अगर आपके जीवन साथी की संतुष्टि ना हुई तो आपके दिन रात की कमाई का क्या फायदा। इन सभी दिक्कतों को दूर करने के लिए आ गए हैं विश्व प्रसिद्ध सेक्स स्पेशलिस्ट डॉक्टर SD शर्मा और उनके बेटे डॉक्टर राजन शर्मा। डॉक्टर शर्मा ऐसे स्पेशलिस्ट हैं जो सेक्स से जुड़ी हर समस्या का समाधान करने की पूरी क्षमता रखते हैं। जालंधर बस स्टैंड के सामने शर्मा कॉम्प्लेक्स, जहां सिर्फ बेहतरीन देसी नुस्खों से आयुर्वेदिक दवाइयां तैयार की जाती हैं और विश्व में कुरियर द्वारा भेजी जाती हैं। तो देर किस बात की, आज ही संपर्क करें डॉक्टर SD शर्मा एंड सन्स। कॉल करें 9814080061 या 9803100025। वेबसाइट के लिए विजिट करें www.drsdsharma.com या www.drsdsharma.in।